दिला दी सुप्रीम कोर्ट के जज को दुनिया भर में पहचान। क्या आपने कभी सुना है कि कुत्ते किसी को दुनिया भर में मशहूर कर दें? जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट के जज विक्रम नाथ ने खुद ये बात कही है। उन्होंने कहा कि आवारा कुत्तों पर चल रहे केस ने उन्हें न सिर्फ भारत में बल्कि ग्लोबल लेवल पर पहचान दिला दी। जज नाथ ने मजाकिया अंदाज में कहा, कुत्ते मुझे आशीर्वाद दे रहे हैं, डॉग लवर्स मुझे धन्यवाद दे रहे हैं और इस केस ने मुझे दुनिया भर में मशहूर कर दिया है। सच में, जिसे लोग सिरदर्द मानते हैं, उसी ने सुप्रीम कोर्ट के जज को स्टार जज बना दिया। क्या आप भी ऐसा कुछ मानते हैं? तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप इस खबर के बारे में क्या सोचते हैं और आपके पास कितने कुत्ते हैं, जरूर बताइएगा।